आदि पुस्तक 7 पर्व। अनंतर सदाप्रभु नोहंकु कहिले, तुम्भे सपरिवार जहाज रे प्रवेश कर, कारण एही कालर लोकमानक मध्यरे आम्भे आपणा साक्षातरे तुम्भको धार्मिक देखिअछु। आउ पृथ्वी रे वंश रक्षा करिवा पई प्रत्येक सूची पशु जातिर 7 दंपति और प्रत्येक असूची पशु जातिर 1 दंपति, प्रत्येक खेचर पक्षी जातिर 7 दंपति आपणा संगरे निय। जेहेतु 7 दिन उत्तारे आम्भे 40 दिवारात्र पृथ्वी रे वृष्टि कराई पृथ्वी स्थित आम्भर निर्मित समस्त प्राणी को लुप्त करिबा। नोह सदाप्रभुंकर आज्ञानुसारे सबु कर्म कले। नोहंकर 600 वर्ष बयस रे पृथ्वी उपरे जलप्लावन हैला। तहु जलप्लावन अपेक्षा नोह और तांकर भार्या आउ पुत्रगण और पुत्र बधुगण जहाज रे प्रवेश कले। पुणी नोहंक प्रति परमेश्वरंकर आज्ञानुसारे सूची और असूची पशु पक्षी वर्ग और भूचर उरगामी जंतु वर्ग जोड़ा जोड़ा होई नोहंक निकटकू जाई जहाज रे प्रवेश कले। आउ सेही 7 दिन उत्तारे पृथ्वी रे जलप्लावनर आरंभ हैला। नोहंकर बयसर 600 वर्ष द्वितीय मासर 17 दिन महासमुद्रर समस्त जलाकर भांगीगला। पुणी आकाशस्थ द्वार सब मुक्त हैला। तहिरे 40 दिवारात्र पृथ्वी रे वृष्टि हैला। सेही दिन रे नोह पुणी सेम ओ हाम ओ जेफत नामक नोहंकर पुत्र माने आउ सेमानक सहित नोहंकर भार्या ओ 3 पुत्र बधू जहाज रे प्रवेश कले। पुणी सबु जातीय ग्राम्य ओ वन्य पशु ओ सबु जातीय उरगामी ओ सबु जातीय भूचर ओ खेचर पक्षी अर्थात प्राणवायु विशिष्ट सर्व प्रकार जीवजंतु जोड़ा जोड़ा होई नोहंक निकटकू जाई जहाज रे प्रवेश कले। परमेश्वरंकर आज्ञानुसारे सर्व प्रकार प्राणी दंपति क्रमे प्रवेश कले। तहु सदाप्रभु ताहार पार्श्व द्वार बंद कले। अनंतर 40 दिन पर्यंत पृथ्वी रे जलप्लावन हैला। पुणी जल बढ़ु बढ़ु जहाज भूमि की छाड़ी भासी उठिला। आउ पृथ्वी रे क्रमश जल प्रबल होई अतिशय बढ़ु बढ़ु जहाज जल उपरे चालिला। पृथ्वी उपरे जल अतिशय बढ़ी आकाश तलस्थ सबु उच्च पर्वत मग्न कला। तही उपरे 15 हाथ पर्यंत जल उठिला। तहु पर्वत मान मग्न हेले। तेणु समग्र भूचर प्राणी प्राणत्याग कले, अर्थात पक्षी ग्राम्य और वन्य पशु और पृथ्वी रे गमनशील उरगामी जंतु और प्रत्येक मनुष्य। आउ शुष्क भूमिस्थ जेते प्राणीर नासिकारे प्राणवायु थिला समस्ते मले। एही रूपे पृथ्वीर उपरिस्थ समुदाय प्राणी लुप्त हेले, अर्थात मनुष्य पशु उरगामी जंतु खेचर पक्षी समस्ते पृथ्वी लुप्त हेले। केवल नोह और जहाजस्थ तांकर संगी समस्ते बंचिले। एही रूपे पृथ्वी 150 दिन पर्यंत जलरे बुड़ी रहिला।